चेक कर, ये देखिए, ये मैक उतारने के बाद भी आप देख सकते हैं पीछे। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये हमारे पास एक मोबाइल आया है जिसका मैक का मसला है। आवाज़ इसकी हेलीकॉप्टर आवाज़ आती है। मैं आपको चेक कराता हूँ। ये हमारे पास मोबाइल है नोकिया 150 TA 1582, और इसके पीछे जो लिखा हुआ है वो है नोकिया 1567। वो भी मैं आपको दिखाता हूँ बाद में। इसके जो इस टिप पे उस पर 1567 लिखा हुआ है। बहरहाल जो भी है, तो इसकी आवाज़ मैं आपको चेक करवाता हूँ। तो आप पहले आवाज़ चेक कर लें इसकी। मैं नंबर लगाता हूँ इसका। जी सुनिए, ये इसका मसला है। बस इसी तरह ये लगा हुआ है, कोई आवाज़ नहीं आती, बस ये शोर आ रहा है सिर्फ। तो अभी इसको हम खोल के देखते हैं। कस्टमर का कहना है कि उसने एक दो जगह पे और दिखाया है और वो इसका ये मसला हल नहीं कर पाए। 2-3 मैक चेंज किए हैं, उसके बावजूद ये हल नहीं हुआ। तो हम देखते हैं इसको, इसके साथ क्या कुछ हुआ है। अब ये देखिए 1567 इधर है, अभी थोड़ा डैमेज हुआ है। इधर 1567 लिखा हुआ है। तो ये देखिए, आप देख सकते हैं ऑलरेडी मैच चेंज हुआ है। तो अच्छा, इसका अभी मैच उतार के भी मैं आपको चेक कराता हूँ। तो ये मैक उतारने के बाद भी इसका कहना था कि उन्होंने चेक किया, फिर भी इसी तरह करता है। ये मैक उतार दिया हमने, उसके बाद हम चेक करते हैं इसको। चेक कर, ये देखिए, ये मैक उतारने के बाद भी आप देख सकते हैं पीछे कि इसका मैक नहीं लगा हुआ। उसके बावजूद भी तो हम इसका मसला ट्रेस करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ इसके सर्किट के बारे में कि मैक किस तरह काम करता है। तो सबसे पहले हम इसको थोड़ा समझ लेते हैं, उसके बाद इसको ट्रेस करेंगे। मैक का एक छोटा सा सर्किट होता है, इतना बड़ा सर्किट नहीं होता। तो इसमें ये होता है कि एक सीधा सा पीएम जो पावर ऐसी होता है, या सीपीयू भी कह सकते हैं, क्योंकि जो बटनों वाले मोबाइल हैं, छोटे मोबाइल हैं, फीचर मोबाइल हैं, तो इसमें एक ही होते हैं, सब कुछ एक ही आईसी होता है। तो इससे मैक प्लस और मैक माइनस इसका होता ये है कि इसको इसके आगे मैक और इसके दरमियान में जो सर्किट बना होता है, एक कोयल इधर, एक कोयल इधर, और ये सीधा इधर, और ये यहाँ पे मैक प्लस और मैक माइनस पे। तो इसके साथ एक कैपेसिटर लगा होता है, यहाँ भी और यहाँ भी। कैपेसिटर इधर ग्राउंड के साथ। तो ये असल में काम इस तरह करता है कि हमारे मैक का काम होता है कि हमारी जो आवाज़ होती है, वॉइस होती है, उसको इलेक्ट्रिकल वेव में बदलना होता है। तो और भी इलेक्ट्रिकल वेव होती हैं, तो वो भी शामिल हो जाती हैं। तो उस नॉइस को, हाई फ्रिक्वेंसी वेव को इस कोयल ने, कंडक्टर कोयल जो होती हैं, इन्होंने रोकना होता है इसको।
तो जब ये कंडक्टर कोयल रोकती हैं उन वेव को, और ये कैपेसिटर उनको आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म कर देते हैं उसको, ये इलेक्ट्रिकल वेव ख़त्म हो जाती हैं इस कैपेसिटर की वजह से। तो इस तरह ये जो हाई फ्रिक्वेंसी होती है, हाई फ्रिक्वेंसी की वेव होती हैं, वो आगे नहीं जाती और हमारी साफ़ क्लियर आवाज़ सीपीयू तक पहुंचती है। तो इसमें अगर हमारे पास ये मसला आ रहा है तो हमें सबसे पहले मैक तो हम चेंज करती ही हैं, वो तो हर बंदा डायरेक्ट बस यूँ ही मैं मोबाइल खोला मैक चेंज किया, चेक किया, एक दो बार किया, अगर नहीं हो रहा तो छोड़ दिया। तो इसमें हमें आगे अभी ये चेक करना होता है कि इस कैपेसिटर को, ख़ास कर इन कैपेसिटरों को चेक करना होता है कि ये शॉर्ट तो नहीं है, लीकेज तो नहीं है, या मिसिंग हो तो भी ये मसला आता है। और इन कोयल को भी चेक करना होता है, ये कोयल कहीं रिमूव करके किसी ने जंपर ना कर दिया हो, या इस तरह का कोई मसला ना किया हो, क्योंकि अगर जंपर किया होगा तो फिर उनको इजी पाथ मिलता है, जो हाई फ्रिक्वेंसी की वेव होती है उनको इजी पाथ सीधा और डायरेक्ट आगे चली जाती है, उनको रोकने वाला कोई नहीं होता, और वो सीधा आईसी के अंदर चली जाती हैं, और इसकी वजह से वो आवाज़, हेलीकॉप्टर आवाज़ आना शुरू हो जाती है। तो अभी हमें करना क्या होगा, हम इस मोबाइल को खोल चुके हैं और देखते हैं कि इस मोबाइल में क्या मसला है। तो आप, उम्मीद है आप समझ चुके होंगे कि इसमें ये मसला कहाँ से आता है। बस इन दो कैपेसिटरों को चेक करना है, मैक तो पहले हम चेक करती हैं और इन कोयलों को चेक करना है। इस मोबाइल में चेक करते हैं कि ये कैपेसिटर और कोयल कहाँ लगे हुए हैं। तो सबसे पहले हम मल्टीमीटर से ट्रेस करते हैं कि ये लाइन कहाँ जा रही है। तो इसको बी मूव पे सेट करते हैं और इसको ट्रेस करते हैं। पहले चेक करते हैं कि ये कहीं ग्राउंड से शॉर्ट तो नहीं है, नहीं, और ये साइड भी नहीं, शॉर्ट नहीं है। शॉर्ट होगा तो इस तरह की आवाज़ है। तो हम इसको ट्रेस करते हैं, ये हमारी लाइन यहाँ आ रही है। यहाँ पे, और जो प्लस वाली है जो दरम्यान में होती है वो इस साइड, यानी कि हमें हमारी ये दोनों कोयल हैं, ये इस सर्किट में। मैं आपको दिखाऊं जूम करके, तो ये दो कोयल लगी हुई हैं। और इसके आगे आप देख सकते हैं कि कैपेसिटर की जगह तो बनी हुई है, लेकिन वहाँ कैपेसिटर लगे हुए नहीं है। तो हम देखते हैं अभी इन कैपेसिटरों को लगा के चेक करते हैं कि हमारा मसला हल होता है या नहीं। उम्मीद है जैसे ही हम कैपेसिटर लगाएं कि ये मसला हमारा हल हो जाएगा। तो हम दोस्तों पहले कैपेसिटर मैं जल्दी लगा देता हूँ। जी दोस्तों, आप देख सकते हैं हमने कैपेसिटर लगा ली है, और दोनों साइडों पे कैपेसिटर हमने लगा। इसको चेक करते हैं। ये हमने प्रेस किया और अभी ये देखिए ओपन भी है, लेकिन कोई शोर नहीं आ रहा। ठीक है, पहले बगैर मैक के, अभी देखिए मैक नहीं है, दिख रहे हैं पीछे ज़रा, मैक नहीं है। और हम चेक कर रहे हैं कि अभी कोई शोर नहीं है। ठीक है, आप देख सकते हैं मैक दूसरा हमारे पास नहीं था, अभी चेक करने के लिए ये लगाया है, बाद में लगा देंगे इसको दूसरा ढूंढ के। तो अभी यस करते हैं इसको। हेलो हेलो हेलो,
अभी आप सुन रहे हैं, बिल्कुल क्लियर है बस। हेलो। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर कोई कमी पेशी रह गई है तो ज़रूर बताएं कमेंट करके। इंशाल्लाह मैं पूरी कोशिश करूँगा कि उस कमी को मैं पूरा करूँ। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबा दें। और इस तरह की मज़ीद वीडियो देखने के लिए हमारे साथ जुड़े रहें। मिलते हैं अगली वीडियो में। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।